आजकल जब भी खांसी जुकाम होती है तो डॉक्टरी दवाई से आसानी से ठीक नहीं होते हैं, तो हम उसके लिए बनाएंगे अमरूद के पत्ते की काढ़ा। तो रेगुलर 3 दिन तक रात को सोने से पहले 1 कप पीने से खांसी जुकाम जल्दी से ठीक हो जाते हैं। ये है अमरूद के पेड़, तो मैं 5 पत्ते तोड़ूंगी। अमरूद के पत्ते को मैंने अच्छे से धो लिया। इधर मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया, 2 इलायची, 3 लौंग और 5 काली मिर्च ले लिया। अब इनको कूट लूँगी। कप से 2 कप पानी ले लिया। पानी में हमारी उबाल आ गई है। अमरूद के पत्ती को मैं छोटी छोटी टुकड़ी में तोड़ लिया। अब उसको डाल दूँगी। इसी के साथ में अदरक और काली मिर्च वगैरह भी डाल देंगे और उसको अच्छे से उबाल आने देंगे और पका। सभी चीज़ों को लगभग मैंने 10 मिनट तक पका लिया धीमी आंच में। अब उसको सान लूँगी। तो मैंने इतना ही पकाया। जो 2 कप मैंने पानी लिया था उससे 1 कप हमारी काढ़ा बन गई है। अब इसमें मिलाऊंगी 1 चम्मच शहद। हमारी खांसी जुकाम की काढ़ा बन के रेडी है। छोटे बच्चे को पिलाने हैं 2 चम्मच पिला सकते हैं।